दोस्तों लीजिए आपको दर्शन कराते हैं आज जैसलमेर के गड़ीसर लेक के। और हमारे साथ है नेमीचंद चप्पू चलाता हुआ हवा के विपरीत बहाव में। आज पानी की मात्रा भी कुछ ज़्यादा है और हवा बहुत तेज़ है, इस वजह से आनंद है लेने का। नौकायान का बहुत सुंदर। हमारे साथ हैं पधारे हुए बांसवाड़ा से दीपेश जी, गुड़िया और उनकी मिसेज, बहुत शानदार। और आप भी जब कभी जैसे पधारे तो नौकायान का लुत्फ ज़रूर उठाएं। पगली आपको दिखाई दे रही है, ये बहुत सी पिक्चरों के अंदर आप देखेंगे तो आपको दिखाई देगी। जैसे आमिर खान की बेला फिल्म, बेला दिलों का आता है अच्छे धागे, सेल्फ प्रमोश, ऐसी अनेक पिक्चरों में आप इस घड़ी से लेंगे। आज बहुत करीब से आपको जो आप देख रहे हैं ये आपका अपना यूट्यूब चैनल जैसलमेर। ज़बरदस्त तेज हवाओं के बीच जो हम ये नौकायान कर रहे हैं, इसका जो आनंद है वो अद्भुत है। ज़्यादातर समय में गड़ीसर जो लेक है शांत रहता है, लेकिन आज जो हवाएं चल रही है और बहुत ही तेज गति की जो हवाएं चल रही है, जिसकी वजह से ये जो पानी बहता हुआ नज़र हमें आ रहा है, ऐसा अनुभव बहुत कम नज़र आता है। हाँ सर, जैसे करता आपका बॉल निकलेगा, जैसे आपको ताली पे दबाव देना है। इन शानदार घाटों और उसकी कलाकृतियों, बंगलियों, मतलब ऐसा सुकून और कहीं भी नहीं मिलता। सामने ही गज मंदिर है, ये जो टीलों की प्रोल, ये सब इस नौकायान के द्वारा हम करके पहुंच चुके हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, इसे लाइक कीजिए,
शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।